Very good morning guys, welcome to the Resha Mayas Academy's YouTube channel. So today guys, in this video of foreign affairs, we'll be talking about the article of Europe needs a grand bargain on energy. So जैसे कि आपको पता है, रशिया यूक्रेन वॉर के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो फूड सप्लाई और एनर्जी के ऊपर ही रही है. सो दिस आर्टिकल गाइज टॉक्स अबाउट वन ऑफ द आस्पेक्ट्स ऑफ द वॉर, दैट इज़ एनर्जी. बट बेसिकली दिस इज़ ओनली गोइंग टू फोकस अपॉन यूरोप. जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि रशिया सैंक्शंस के जवाब में गैस सप्लाईज को कट ऑफ कर रहा है, कर दिया है उसने काफ़ी उसमें जगहों पे. सो बेसिकली इन दिस आर्टिकल दे आर सेइंग कि वाई अ गो इट अलोन अप्रोच विल लीव कंट्रीज इन द कोल्ड दिस विंटर. कि आप खुद अपना अपना देख लें, ये वाली अप्रोच कहते हैं अगर यूरोप अपनाएगा तो वो कंट्रीज़ को कोल्ड में छोड़ देगा. और ख़ास करके जब विंटर आगे अप्रोच कर रहा है तो ऐसे में एनर्जी की या गैस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है. सो दिस विल बी प्रॉब्लमेटिक फॉर वेस्टर्न कंट्रीज. सो लेट्स सी. यूरोप फाइंड्स इटसेल्फ इन द मिडल ऑफ अ परफेक्ट एनर्जी स्टॉर्म. Over the last several months, multiple shocks have converged, pushing the continent into what increasingly looks like the worst energy crisis it has ever experienced. The effects of COVID-19, Russia's invasion of Ukraine, and unexpected problems with domestic electricity production have upended Europe's energy market. So as a result, Europe might not have enough energy to meet anticipated demand this winter. Several European countries might need to significantly curtail their use of gas in the industrial sector to keep households warm. So this energy crisis represents Europe's greatest systemic risk right now, both economically and politically. Khas karke, even then a potential recession, which is also driven mainly by the disruption to energy markets. A European energy crisis would lead not only to a spiral of economic turmoil and social tensions, but also to renewed calls for protectionism throughout the Europe. Countries could stop sharing their scarce energy supplies, compromising the functioning of the European energy market and creating an emergency for countries that have few options for finding new energy sources. Resulting lack of trust among European countries would ultimately weaken their unity, including their strong stance against Russia's invasion of Ukraine. तो वो जो leverage इन्होंने रशिया के वॉर के अंदर जो है वो बना रखी है, वो loosen up होने का डर है, क्योंकि जो एक स्ट्रेटेजिक ग्राउंड इनके पास है वो यूज़ नहीं कर पाएंगे अगर ये गैस सप्लाईज जो हैं इंश्योर अपनी नहीं करवा पाते. तो इतना ही नहीं, मतलब ये वैसे भी अदरवाइज़ एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है पूरे कॉन्टिनेंट के लिए, क्योंकि सप्लाईज़ की कमी होने की वजह से जैसे उन्होंने बताया कि वो फिर विंटर्स के अंदर जो है वार्म नहीं रख पाएंगे, और वो इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली वैसे भी बहुत ज़्यादा डिसकंटेंट जो है मार्केट में क्रिएट करने वाला है. रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन्स स्ट्रेटजी टू वीकन यूरोपियन सपोर्ट फॉर यूक्रेन बाय वेपनाइजिंग एनर्जी इज नाउ क्लियर टू ऑल. तो ये दिखाई दे रहा है कि वो क्या कर रहे हैं. पुतिन हैज़ रूटीनली कट गैस सप्लाईज टू यूरोपियन कंट्रीज व्हेन दे रिफ्यूज टू कंप्लाई विद द क्रेमलिन्स डिमांड दैट रशियन गैस बी पेड फॉर इन रूबल्स और व्हेन दे वॉइस्ड सपोर्ट फॉर यूक्रेन. So when the leaders of France, Germany and Italy travelled to Kyiv in June, for example, Putin responded by slashing gas deliveries through Nord Stream 1, which is Europe's last major access to Russian gas. तो रशिया ने और ज़्यादा गैस सप्लाईज जो हैं कम कर दी. तो ये साफ पता चल रहा है कि वो एनर्जी डिप्लोमेसी के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं, और यूरोप जो है वो काफ़ी प्रेशर में है भी. खैर, सो टू रिजिस्ट रशियन प्रेशर, European leaders must rapidly prepare a counter-offensive for what will be a difficult winter. The choices they make now about how to manage a limited energy supply will shape the future of Europe.
Populist parties are likely to push for energy protectionism, which might damage Europe's political unity. ये जो अब वॉर के अंदर एक पूरा यूरोप जो है वो एक साथ आपका सामने खड़ा हुआ है रशिया के खिलाफ, तो अगर कई पॉपुलिस्ट प्लेयर्स आपके एनर्जी प्रोटेक्शनिज्म करते हैं तो ये यूनिटी के ऊपर एक काफ़ी बड़ा अटैक है. बट इफ़ यूरोपियन लीडर्स एग्री टू बेटर कोऑर्डिनेट एनर्जी पॉलिसी एंड इन्वेस्ट मोर इन ऑल्टरनेटिव एनर्जी सोर्सेज, दे कुड प्रिवेंट पुतिन फ्रॉम लीविंग द कॉन्टिनेंट इन द कोल्ड दिस विंटर. Even better, such steps would accelerate Europe's transition toward cleaner and more affordable energy, allowing the continent to finally free itself from the whims of the Kremlin. पर ये आसान होने नहीं वाला है, easier said than done, क्योंकि instantly आप transition जो है वो नहीं कर सकते. पर हाँ, invest करना अभी से ताकि future जो वो एक plan कर रहे हैं कि वो Russian leverage के हाथ में ना हो, तो उस point of view से देखें तो ये बहुत significant बात है. The ongoing effects of the COVID-19 pandemic continue to disrupt Europe's energy market. Jaise ki during the peak of the pandemic in 2020 and 2021, oil and gas investments declined as global energy demand plummeted during lockdowns. Reduced oil and gas production then led to a profound imbalance between supply and demand once global energy demand bounced back as economies reopened. तो जब दोबारा बढ़े तो ये खैर बात हम कई बार पहले कर चुके हैं कि वो कोप अप कर नहीं पाए क्योंकि डिमांड ज़्यादा हो गई एकदम से. सो टुडेज हाई डिमांड एक्सीड्स करंट सप्लाईज कॉजिंग हाई प्राइसेस इन फ्यूल मार्केट्स अराउंड द वर्ल्ड. एज सिंपल एज दैट. द लैक ऑफ स्पेयर प्रोडक्शन कैपेसिटीज हैज़ मेड एनर्जी मार्केट्स स्पेशली सेंसिटिव टू चेंजेस इन डिमांड. सो इन द पास्ट सेवरल मंथ्स फॉर एग्जाम्पल, global oil prices have fluctuated wildly as China imposed and then lifted its pandemic lockdowns. The supply chain bahut zyada disrupt ho rahi hai. Pehle hataye unhone, fir dobara fir se lagaye. So ye ek tarike ka vulnerable atmosphere ke andar aur bhi zyada problematic ho gaya Europe ke liye. And next came the Russian shock of war, which started well before the Feb invasion of Ukraine. Russia has been manipulating European natural gas markets since the summer of 2021, when it substantially reduced exports and chose not to refill storage sites in the European Union. So these moves were initially considered part of Russia's strategy to force Germany to open the newly built but controversial Nord Stream 2 pipeline that was supposed to bring gas directly from Russia to Germany, circumventing Ukraine. पर ऐसा मतलब रशिया ने तो खैर सो यही सोचा था, पर ऐसा हुआ नहीं उस समय. पर जैसे ही एक बार लड़ाई शुरू हुई, हाउ एवर इट बिकेम क्लियर दैट ड्राइंग आउट यूरोपियन मार्केट्स वॉज पार्ट ऑफ रशियाज लार्जेस्ट स्ट्रेटजी टू एक्सप्लॉयट यूरोप्स डिपेंडेंस ऑन रशियन गैस. बिकॉज इन 2021 यूरोपियन यूनियन इम्पोर्टेड 40% ऑफ इट्स गैस फ्रॉम रशिया, एंड बाय टर्निंग ऑफ द स्पिगॉट Russia could exert massive political pressure on European countries to abandon their support for Ukraine. तो बड़ी सिंपल सी स्ट्रेटजी खैर सामने आ रही है कि वो एनर्जी का लेवरेज जो है एज अ यूज़ करके यूक्रेन के प्रति जो सपोर्ट है वो मिनिमाइज़ करना चाहते हैं. वेल, सिंस द स्प्रिंग रशिया हैज़ यूज्ड इट्स गैस एंड ऑयल सप्लाईज एज अ जियोपॉलिटिकल वेपन टू डिवाइड यूरोप. सो इट हैज़ डन सो मोस्ट नोटेबली बाय reneging on long-term supply contracts that European countries considered sacred. तो रशिया ने कहने का मतलब सबसे ज़्यादा डैमेज जो है वो उन लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स को हैम्पर करके किया है जो रशियन कंट्रीज़ को लगता था कि रशिया जो सॉरी यूरोपियन कंट्रीज़ को लगता था कि मतलब रशिया इनको टच ही नहीं करेगा, पर वो उन्हीं के ऊपर ही डिफ़ॉल्ट कर रहा है. सो आफ्टर कटिंग ऑफ बुल्गारिया एंड पोलैंड इन अप्रैल, Russia's state-owned natural gas giant Gazprom stopped supplying a dozen European countries in May. In June, it finally reduced flows to its main markets, Germany and Italy. So by the beginning of July, Russia was sending only 1/3 the volume of gas it had previously agreed to supply to European countries. So as a result, gas prices in the European Union have risen more than tenfold, and governments are nervously trying to protect consumers by handing out billions of euros in subsidies. Europe is compensating for the reduced Russian supplies
by importing record levels of liquefied natural gas mostly from the United States. तो करना ही पड़ेगा उनको, क्योंकि अगर वो नहीं कर रहे तो. So European companies have also signed several new gas deals with alternate suppliers. ये कुछ हद तक तो अच्छा भी है, diversification अगर हो रही है तो ये मतलब better भी है, पर वैसे instantly देखे तो इस kind of a loss. Additional supplies are expected to come online over the next few years. So weather and other unforeseen problems have worsened Europe's already tight energy situation. जैसे कि फ्रांस कैन नाउ रन ओनली हाफ इट्स न्यूक्लियर पावर प्लांट्स आफ्टर इंस्पेक्शंस फाउंड दैट पाइप्स इन सेवरल ऑफ इट्स रिएक्टर्स वर करोडिंग एंड द फैसिलिटीज वर शट डाउन फॉर रिपेयर्स. विद लो न्यूक्लियर आउटपुट फ्रांस नीड्स मोर गैस फॉर पावर जनरेशन, क्योंकि न्यूक्लियर एनर्जी को आफ्टर ऑल पावर करने के लिए भी तो पावर की ज़रूरत है ना. हम कई दफ़ा ये पॉइंट करते भी होते हैं, आपको याद होगा एनर्जी प्रोड्यूसेस एनर्जी. तो जब फ्रांस के पास अपनी पहले आउटपुट ही नहीं है तो वो मतलब बाद में एनर्जी को प्रोड्यूस कर ही नहीं पा रहा. एंड एट द सेम टाइम सीवियर ड्रॉट हैज़ ड्रेन्ड यूरोप्स रिवर्स एंड लेक्स टू एक्सट्रीमली लो लेवल्स कॉम्प्रोमाइजिंग नॉट ओनली द जनरेशन ऑफ हाइड्रो पावर बट ऑल्सो द कूलिंग रिक्वायर्ड बाय थर्मल प्लांट्स एज वेल एज कोल फायर्ड पावर प्लांट्स दैट रिलाय ऑन वाटर वेज टू डिलीवर कोल. तो ड्रॉट की वजह से ये वाला फैक्टर भी जो है वो कम हो रहा है. सो द सिचुएशन डिटीरियोरेटेड फर्दर इन जुलाई एज यूरोप एक्सपीरियंस्ड अ हिस्टोरिक हीट वेव विच इंटेंसिफाइड द ड्रॉट एंड इंक्रीज्ड एनर्जी डिमांड इन सदर्न यूरोप. तो कहाँ तो एनर्जी डिमांड जो है वो नॉर्मल ईयर्स के अंदर कम रहती है इस समय में, पर वो मतलब और ज़्यादा बढ़ गई. So given this perfect storm, Europe must act quickly to ensure its energy security in the coming months, especially since the demand for gas will increase this winter. European Union countries may be tempted to go it alone, but this is a challenge that is best overcome together. So Europe needs a grand energy bargain in which every country brings something to the table. One country might increase its domestic gas production, for example, while another might ramp up its use of coal to spare using gas in electricity generation. And yet another might limit the use of gas in certain energy intensive industries that make products that can easily be imported, jaise ki glass bottles or ammonia. So such a grand bargain collectively could be formalized as an agreement between the European Union heads of state at the next meeting of the European Council, जो कि अक्टूबर में होने वाली है. विंटर से पहले अगर वो ये बेटर प्लान करते हैं तो ये बहुत अच्छा रहेगा उनके लिए. अदरवाइज़ जैसे आर्टिकल की हेडिंग ने बताया कि अगर हर कंट्रीज़ एक एक करके अपना काम करेंगे तो ये प्रॉब्लमेटिक होने वाला है काफ़ी. सो पूलिंग रिसोर्सेज इज़ द राइट मूव. यहाँ पे पूलिंग रिसोर्सेज का मतलब कि हर कंट्री अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन जो है वो करे, बट इट विल रिक्वायर पेनफुल पोलिटिकल कॉम्प्रोमाइज़. ये तो है. Postponing the closure of Germany's nuclear power plants would help reduce Europe's dependency on Russia for gas, but it would also reverse Germany's long-standing plan to stop using nuclear power. Boosting production in Dutch gas fields would increase gas supplies, but it would upend the Dutch government's commitment to decrease gas extraction in the northern region of Groningen, which has suffered from hundreds of micro-earthquakes caused by the drilling. तो ये तो बताना चाह रहे हैं कि मतलब कुछ ऐसे सिग्निफिकेंट चॉइसेस आपको लेनी पड़ेंगी कि या तो आपको लेवरेज बचानी है या फिर आप ये जो इसके कोलेट्रल डैमेज हैं आपके वो फेस करने पड़ेंगे. इतना ही नहीं, टेम्परेरली लोअरिंग पोल्यूशन स्टैंडर्ड्स फॉर लार्ज इंडस्ट्रियल इंस्टॉलेशंस ऑल अक्रॉस यूरोप वुड सेव गैस बाय अलाउइंग द यूज़ ऑफ कोल और ऑयल, बट इट वुड टेक अ टॉल इन टर्म्स ऑफ एनवायरमेंटल एंड पब्लिक हेल्थ. ये तो है, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि कोलेट्रल की थोड़ी सी परवाह उनको है कि मतलब कोलेट्रल डैमेज जो हो रहा है, हालांकि मतलब अच्छी बात है, पर देन यू हैव टू मेक अ वेरी सिग्निफिकेंट चॉइस वन वे और द अदर. सो मोर ओवर यूरोपियन कंट्रीज कैन नॉट लेट परफेक्शन बी द एनिमी ऑफ द गुड, सो दे मस्ट डिप्लॉय ऑल पॉसिबल सॉल्यूशंस टू सेफगार्ड एनर्जी सिक्योरिटी, इवन दोज दैट पोल्यूट एंड कॉन्ट्रीब्यूट टू ग्लोबल वार्मिंग, such as ramping up production in power plants that run on lignite, a combustible rock also known as brown coal. वो पूरी तरह से मतलब खैर अच्छे कोल की वैरायटी तो नहीं है लिग्नाइट,
पर अगर यूरोप के पास वो रिसोर्स हैं तो कहते उन्हें करना ही पड़ेगा ऐसे समय में जहाँ पे वो एनर्जी क्राइसिस से जूझ रहे हैं। बट दीज लेस अट्रैक्टिव ऑप्शंस विल बी नीडेड फॉर ओनली अ शॉर्ट पीरियड एंड दे शुड बी अकम्पनीड बाय एन एक्सेलरेशन ऑफ द डिवेलपमेंट ऑफ क्लीन एनर्जी सोर्सेज, ताकि यूरोप साथ साथ ट्रांजिशन की तरफ भी बढ़े। सो मेकिंग प्रोग्रेस ऑन बोथ फ्रंट साइमल्टेनियसली वुड अलाउ यूरोप टू इमर्ज फ्रॉम इट्स एनर्जी क्राइसिस ग्रीनर एंड मोर रिजिलियंट। सो एग्रींग टू जॉइंटली प्रोक्योर गैस ऑन इंटरनेशनल मार्केट्स कुड ऑल्सो रिड्यूस द रिस्क दैट यूरोपियन यूनियन यूनिटी फॉल्स अपार्ट एज मेंबर स्टेट्स कम्पीट विद वन अनदर फॉर लिमिटेड सप्लाइज। तो अगर वो एक साथ मिल के सब प्रोक्योर करेंगे तो ये उनके लिए वैसे भी अच्छा हो गया, क्योंकि वो यूरोपियन यूनिटी को हैम्पर नहीं करेगा। सच एन आइडिया वॉज प्रपोज इन 2014 बाई डोनाल्ड टस्क, देन द प्रेजिडेंट ऑफ द यूरोपियन काउंसिल, आफ्टर रशिया एनेक्स्ड क्रीमिया। तो तब भी यही बातें हुई थी कि वो रशिया जो है गैस सप्लाईज के ऊपर एक लेवरेज कर सकता है, तो उन्होंने यही आइडिया दिया था कि हम कलेक्टिवली बोरो कर सकते हैं। पर उस समय ये हो नहीं पाया बिकॉज जर्मनी एंड अदर कंट्रीज वरीड दे वुड लूज देयर प्रेफरेंशियल एक्सेस टू रशियन एनर्जी। पर आज ऐसा नहीं है, उन्होंने बताया कि इन द मिडस्ट ऑफ एन एनर्जी क्राइसिस यूरोपियन यूनियन मेंबर स्टेट्स माइट हैव मोर ऑफ एन एपेटाइट फॉर द इनिशिएटिव। और इतना ही नहीं, जॉइंट प्रोक्योरमेंट इम्प्रूव्स द बार्गेनिंग पावर ऑफ यूरोप विद रिगार्ड टू एक्सटर्नल सप्लायर्स एंड माइट देयरफॉर लोअर द फाइनेंशियल एंड पॉलिटिकल कॉस्ट फॉर गैस। बात तो सही है, एक कंट्री अगर डील साइन करेगा किसी के साथ तो उससे ज़्यादा अच्छा होगा कि अगर सारे मिलके लोग आपके अगर साइन करते हैं। सो जॉइंटली प्रोक्योर्ड गैस सप्लाईज कुड बी यूज टू सर्व द मोस्ट वल्नरेबल कंज्यूमर्स इन यूरोप। सो अ ग्रैंड बार्गेन ऑन एनर्जी नीड्स टू एड्रेस नॉट जस्ट सप्लाई बट डिमांड। All European Union member states should make honest and comprehensive efforts to reduce demand whenever possible. At least मतलब अगर थोड़ा मुश्किल तरी वक्त है तो इसमें वो अपनी डिमांड को थोड़ा कट डाउन कर भी सकते हैं। जैसे कि जुलाई 26 को यूरोपियन यूनियन कंट्रीज मेड द हिस्टोरिक डिसीजन टू कोऑर्डिनेट अ वॉलेंट्री 15% रिडक्शन इन द डिमांड फॉर गैस कंपेयर्ड विद देयर एवरेज गैस कंजप्शन ओवर द लास्ट 5 years। एंड इफ़ दे फॉलो थ्रू ऑन दिस इनिशिएटिव, अगर वो ये कर लेते हैं तो यूरोप 1.6 ट्रिलियन क्यूबिक फीट ऑफ गैस बचा लेगा बिटवीन अगस्त 1, 2022 से लेके मार्च 31, 2023 तक, जो कि रशिया के गैस एक्सपोर्ट्स का यूरोपियन यूनियन को एक तिहाई हिस्से के बराबर है 2021 में अगर देखें तो। और ये बहुत बड़ी बात है कि अगर यूरोप आपका इस मुश्किल सिचुएशन के अंदर अगर इस तरीके से हैंडल कर रहा है, सो दैट कैन सेव देम। और इस टारगेट को डिलीवर करने के लिए यूरोपियन गवर्नमेंट्स विल नीड टू कैरी आउट अ थॉटफुल एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन कैंपेन एक्सप्लेनिंग टू देयर पॉपुलेशंस कि व्हाई दीज सेक्रीफाइसेस आर नीडेड। सो पॉलिसी मेकर्स मस्ट कन्विंस सिटीजन्स टू रिड्यूस देयर हाउस होल्ड एनर्जी कंजम्पशन इन एक्सचेंज फॉर द प्रिजर्वेशन ऑफ जॉब्स एंड पीस। And as part of this effort, they will need to ensure that consumers are incentivized to reduce consumption. For instance, households might receive a tax credit based on the amount of energy saved compared with last year's consumption. तो जितनी बिजली उन्होंने बचाई वो उतने का उनको इन टैक्स का इंसेंटिव भी दे सकते हैं। So European leaders should agree to stop directly subsidizing energy consumption as they have in the past with administrative price caps and energy cost compensation schemes, for example, and instead, balki subsidize karna chahiye energy reduction ko, na ki energy consumption ko, kyunki ab to consumption ke liye energy nahi hai. New regulation jaise ki temporarily allowing lower temperatures in rental houses need to be put in place ahead of the winter, क्योंकि वही जैसे हम हर बार बोला करते हैं कि अगर एक unprecedented situation उनके लिए है तो फिर unprecedented situation also warrant the unprecedented solutions. So grand bargain की ज़रूरत है so that all European countries benefit from supporting one another in this crisis. European Union should create a fund that could help compensate the countries that are making energy trade-offs to help their neighbors. For example, people living near the large Groningen gas field in the Netherlands should be compensated for the heightened risk of earthquakes that will arise from ramping up gas production. Obvious hai,
जो लोग आपके हायर इंटेंसिटी एरियाज़ के पास रह रहे हैं या फिर जो पोल्यूशन के लेवल से थोड़ा सा ज़्यादा प्रभावित होंगे सबसे ज़्यादा, तो उनको इंसेंटिव जो है वो थोड़ा मिलना भी चाहिए. डच गवर्नमेंट विल हैव लिटल इंसेंटिव टू पे द बिल बिकॉज द इंक्रीज्ड प्रोडक्शन विल मेनली बेनिफिट अदर कंट्रीज, स्पेसिफिकली दोज मोस्ट डिपेंडेंट ऑन रशियन गैस, जैसे कि जर्मनी. क्योंकि नीदरलैंड्स की तो जितनी डिमांड है वो शायद उतनी नॉर्मल से भी पूरी हो सकती है, पर ये तो बाकी कंट्रीज़ के लिए सप्लाई बढ़ाने की बात है. अल्जीरिया माइट बी एबल टू रीडायरेक्ट गैस फ्लोज करंटली गोइंग टू स्पेन, विच कैन ईजिली टर्न टू सोर्सेज ऑफ लिक्विफाइड नेचुरल गैस इफ नीडेड एंड सेंड देम टू इटली, विच इज़ फार मोर डिपेंडेंट ऑन रशियन गैस. बट स्पेन माइट अग्री टू फोर गोइंग चीपर अल्जीरियन गैस ओनली इफ इट इज़ कंपेंसेटेड फॉर हैविंग टू बाय मोर एक्सपेंसिव लिक्विफाइड नेचुरल गैस. ऑब्वियस है, अगर स्पेन ने अल्जीरियन गैस रिजर्व्स के एक्सेस को छोड़ के इटली को ट्रांसफ़र करना है तो कंपेंसेट स्पेन को भी करना पड़ेगा थोड़ा सा, क्योंकि वो भी कहेगा कि मुझे तो ज़रूरत थी नहीं, अगर मैं महंगा ख़रीद रहा हूँ आपके लिए तो फिर मुझे कुछ तो कंपेंसेशन आपको देनी ही पड़ेगी. सो ये जो फंड बनाने की बात हो रही है जिनसे इन सबको कंपेंसेट किया जाएगा, सच अ फंड माइट ऑल्सो कंपेंसेट गैस कंज्यूमर्स इन सदर्न यूरोप फॉर रिड्यूसिंग देयर डिमांड. And that is, Italian industries could be paid to reduce their demand for gas and the saved gas could be shipped to consumers in Austria or Slovakia, जहाँ पे उसकी ज़रूरत ज़्यादा है. So countries that are most responsible for the current crisis by having excessively relied on preferential access to Russian gas should contribute the most to such a fund, क्योंकि यही responsible behavior है जो सबसे ज़्यादा डिपेंडेंट हैं आपके रशियन गैस के ऊपर, उन्हीं को सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करना भी चाहिए. सो ऑफकोर्स एनी एफर्ट टू स्टेव ऑफ द यूरोपियन एनर्जी क्राइसिस कैन नॉट इग्नोर द पुअरेस्ट इन सोसाइटी हु आर मोस्ट एक्सपोज्ड टू एनर्जी पॉवर्टी एंड मोर वल्नरेबल देन एवर टू प्राइस शॉक्स. सो टू प्रोटेक्ट दिस सेगमेंट ऑफ द पॉपुलेशन यूरोपियन गवर्नमेंट्स शुड प्रोवाइड लमसम ट्रांसफर्स टू वल्नरेबल फैमिलीज दैट आर स्ट्रगलिंग टू कोप विद हाई एनर्जी प्राइसेस. तो उनको एक प्रकार की हैंड होल्डिंग सपोर्ट की ज़रूरत भी पड़ने वाली है. सो फाइनली शॉर्ट टर्म इम्पेरेटिव्स मस्ट नॉट प्रिवेंट यूरोपियन कंट्रीज फ्रॉम इनएक्टिंग लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस टू रिड्यूसिंग फॉसिल फ्यूल कंजम्पशन. बल्कि इट मे बी डिफिकल्ट टू एडमिट बट यूरोप विल हैव टू डिप्लॉय ऑल पॉसिबल ऑप्शंस टू सिक्योर इट्स एनर्जी सप्लाईज ओवर द नेक्स्ट सेवरल मंथ्स including the use of polluting coal even. अगर वो भी उनको करना पड़े तो उनको वो भी करना पड़ेगा फिर. So adopting energy sources that accelerate climate change could be made more acceptable if European governments also ramped up the deployment of green energy solutions. वही balanced approach, side by side आपको transition भी करना है, side by side आपको अपने लोगों की demand का ध्यान भी रखना है और foreign policy की leverage का ध्यान भी रखना है जो रशिया के ऊपर आप लोगों ने बनाई है. सो दे शुड फॉर एग्जाम्पल फास्ट ट्रैक द परमिटिंग प्रोसेस फॉर रेन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स एंड अंडरटेकिंग दैट समटाइम्स टेक्स डेकेड्स, बट अब इसको थोड़ा तेज करना होगा. क्रूशियल डोमेस्टिक एंड क्रॉस बॉर्डर ट्रांसमिशन लिंक्स शुड ऑल्सो बी फास्ट ट्रैक्ड एंड यूरोप वाइड एनर्जी सिस्टम मॉनिटरिंग एंड प्लानिंग शुड बी मैसिवली स्केल्ड अप टू डिटेक्ट एंड एड्रेस बॉटलनेक्स दैट माइट हिंडर अ मोर एफिशिएंट डेवलपमेंट ऑफ रेन्यूएबल एनर्जी अक्रॉस यूरोप. जल्दी रेगुलेशन होना पड़ेगा, जल्दी फाइनेंसिंग करना पड़ेगा, जल्दी जो है आपका प्लान करना पड़ेगा. तो एक तरीके से देखा जाए तो क्लीन एनर्जी के लिए तो अच्छा ही है. सो शुड दीज स्टेप्स बी टेकन, अगर ये किए जाते हैं सो यूरोप हैज़ अ रियल चांस टू इमर्ज फ्रॉम दिस हिस्टोरिक एनर्जी क्राइसिस ऑन अ मोर सस्टेनेबल पाथवे देन बिफोर. इन 10 ईयर्स द 2022 एनर्जी क्राइसिस माइट बी रिमेंबर्ड एज द ग्रेट एक्सेलरेटर ऑफ यूरोप्स डीकार्बनाइजेशन ऑन द वन हैंड एंड ऑफ इट्स मूव टुवर्ड एनर्जी इंडिपेंडेंस ऑन द अदर, कि वो रशिया के ऊपर डिपेंडेंट भी नहीं था और उन्होंने क्लीन एनर्जी को ट्रांजिशन भी किया. सो अब ये यूरोपियन गवर्नमेंट्स के ऊपर है टू मेक इट हैपन कि वो इसे कैसे करते हैं. बहुत ही ब्यूटीफुल आर्टिकल गाइस, कि यूरोप को एक ग्रैंड बारगेन की ज़रूरत है एनर्जी को लेके, क्योंकि विंटर जो है वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होने वाली है यूरोप के लिए. अगर यूरोप जो है एनर्जी इंडिपेंडेंस और डीकार्बनाइजेशन के ऊपर साइमल्टेनियसली काम अगर नहीं करता तो,
सो व्हाट अ मार्वेलस आर्टिकल गाइस, आई होप दैट कि आपको ये बात सारी समझ में आ गई है. सो दिस इज़ समथिंग वी नीड टू डू. सो एज़ यूजुअल गाइस, अगर आप नए हैं सो डू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड लाइक भी कर दीजिए और कमेंट भी कीजिए जो बात आपको पसंद आ रही है एंड इफ़ यू आर लाइकिंग द आर्टिकल्स एंड ऑफ कोर्स विल कंटिन्यू एज इट इज़ विद दैट. सो विल सी यू गाइस tomorrow at the same time at 7 a.m. with another foreign affairs article. Thank you so much for watching guys. Take care.